हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं सुनील और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल सब ऑटो पार्ट्स। तो आज मेरे पास में बाइक आई है बजाज पल्सर 150 जो कि 2012 मॉडल है। इसके अंदर एक प्रॉब्लम आ रही है, इंजन के अंदर है, दूसरी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सबसे पहले मैं इस बाइक को स्टार्ट करता हूँ और आपको आवाज़ सुनाता हूँ कैसी आवाज़ है और क्या प्रॉब्लम है, वो सारे डिटेल इस वीडियो के अंदर बताएंगे। क्या खोलना पड़ेगा हमें, तो जल्दी से हम करते हैं बाइक को ऑन। ये देख लीजिए बाइक स्टार्ट हो गई है और ये साउंड जो आपने सुना है इस टाइप से आवाज़ आ रहा है। और जब भी बाइक ज़्यादा थोड़ी बहुत लोड लेती है, जैसे कि भारी गेयर के अंदर हो या हम थोड़ी भगाने की कोशिश करते हैं, तो उतनी ज़्यादा आवाज़ आती है। और बाइक को इंजन जो स्लो में होता है तब आवाज़ कम हो जाती है। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दे और चैनल पर नया तो सब्सक्राइब जरूर करना ऐसी हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि इसी चैनल पर मैं हर रोज़ एक दो वीडियो लाता रहता हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए इसके अंदर इंजन के अंदर आवाज़ है, तो सबसे पहले इसका हेड खोलेंगे और फिर इसके ब्लॉक और वगैरह पूरी इसकी क्लियर डिटेल देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम साइड पैनल और इसका पेट्रोल टैंक है वो निकाल के साइड में कर देते हैं और इसके बाद में खोलते हैं इसका हेड। तो भाई इसका जो टंकी साइड पैनल वगैरह पूरा फ्यूल टैंक ओपन हो गया। अब हमारे को इसका हेड का टॉप कवर खोलना है। तो इसको खोलने के लिए सबसे पहले इसके जो चेसिस सपोर्ट पट्टी आती है इसको खोलना है और इसके बाद में 14 नंबर के 4 नट है और जितने भी साइड के 8 नंबर के नट है इसको खोल के हम अलग कर देते हैं। और इसके बाद में मैं आपको इसके डिटेल के साथ वीडियो बना के दिखा दूंगा कि ये अंदर प्रॉब्लम क्यों आई और किस वजह से, एक थोड़ी बहुत गलती की वजह से इस टाइप से इसके अंदर प्रॉब्लम आई है। तो जल्दी से मैं इसको खोल देता हूँ और इसके बाद में इसके क्या प्रॉब्लम है वो दिखाते हैं हम आपको। तो गाइस बाइक का हेड और ब्लॉक टॉप कवर साइलेंसर वगैरह सारा मैंने खोल के अलग कर दिया क्योंकि इसके अंदर थोड़ी प्रॉब्लम ज़्यादा निकल गई। मैंने तो सोचा था इतना प्रॉब्लम नहीं होगी, तो मेरे को डाउट था इसकी कैमशाफ्ट का था। मैंने सोचा कि कैमशाफ्ट के बेरिंग भी आवाज़ कर सकते हैं क्योंकि इस बाइक के अंदर जैसे ही एक्सलेट बढ़ता था और ज़्यादा स्पीड लेती थी तो ज़्यादा आवाज़ कर रही थी, और जैसे कि स्लो में स्टार्ट है तो बहुत कम आवाज़ कर रही थी। इसलिए मैंने सोचा कैमशाफ्ट डाउन है तो हम आपको प्रॉब्लम भी दिखा देंगे इस टाइप से कैमशाफ्ट सही होती है। परंतु इसका मैंने सबसे पहले टॉप कवर खोला तो भी प्रॉब्लम नहीं निकली, तो मैंने हेड खोल लिया। हो सकता है मैं कि वाल टच हो रहे होगे, परंतु उसके अंदर प्रॉब्लम नहीं, आखिर जाके प्रॉब्लम निकली इस ब्लॉक के अंदर। तो इसका आप ब्लॉक की एक साइड से आपको दिख रहा होगा, पूरा तरह से घिंच चुका, दोनों साइड देख लीजिए। तो मेन प्रॉब्लम इसी के अंदर थी। तो देख लीजिए इसका पिस्टन है पूरा सीज हो चुका है। ये किस कारण हुआ ये भी आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि ये कस्टमर बोला था कि मेरी बाइक 5 से 10 किलोमीटर बिना ऑयल चली थी। उसके अंदर ऑयल तो था परंतु 100-200 ml था, ज़्यादा ऑयल नहीं था। इसके बाद में मैंने ऑयल डाला, धुआं तो नहीं देती थी बाइक, लगभग 1500 किलोमीटर चलती थी। तब क्या होता कि थोड़ा बहुत ऑयल कम कर दे, परंतु सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम थी इसकी आवाज़ आ रही थी और ज़्यादा एक्सलेट देते तो थोड़ा बहुत धुआं भी निकलता। तो आज हम क्या करेंगे, इसका अभी तक फर्स्ट बार इंजन ओपन हुआ है तो बोर करवा दे के, अगर सेकंड बार होता तो ब्लॉक भी चेंज करना पड़ता, परंतु बोर करवा के और पिस्टन को चेंज करेंगे। दूसरा इसके अंदर कुछ नहीं, वाल इसके सही है और हेड के अंदर कोई भी दूसरी प्रॉब्लम नहीं है। तो हम क्या करें, जल्दी से इसका बोर करा देते और फिर इसका फिटिंग कर देते। तो चलिए करते हैं वीडियो को एंड। अगर आपको पल्सर 150 का आप इंजन फिटिंग करने का वीडियो चाहिए तो कमेंट में बता देना, हो सके तो मैं ये भी लेके आ जाऊंगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को एंड, मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ अगली वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद।